ये हम जा रहे हैं 26 फ्लोर ऑर्किड टावर। तो इसमें भी काम हुआ नहीं है। हाँ, इसमें भी काम पेंडिंग है। इसमें तो बहुत काम बाकी है। यस, यहाँ पे दो फ्लैट्स का टाइल कंप्लीटेड है। फ्लोरिंग टाइल्स कंप्लीटेड 2 फ्लैट का। एक इसका कंप्लीट है। और इसका भी कंप्लीट है। यस, 26 फ्लोर का कुछ फ्लैट्स का फ्लोर टाइलिंग कंप्लीट है। आगे देखते हैं। छब्बीस फ्लोर में 2 फ्लैट्स छोड़ के बाकी सारे ऑलमोस्ट फ्लोरिंग टाइल्स कंप्लीट है। इसका भी कंप्लीट है फ्लोरिंग्स। सिर्फ इसका बाकी है। ट्वेंटी सिक्स फ्लोर ऑर्किड टावर ऑलमोस्ट कंप्लीट, सिर्फ 2 फ्लैट्स छोड़ के।